दोस्तों नमस्ते। दोस्तों, यह चूर्ण लवंग, कपूर, कंकोल, जातिफल, त्वक, नागपुष्प, शुंठी, जीरक, वंशलोचन, जटामांसी, पीपल, चंदन, तगर, शर्करा इत्यादि के संयोजन से निर्मित है। मित्रों, यह चूर्ण सामक, संकोचहर, वातहर, कफहन, स्वेदल और जंतुहन है। मित्रों, आज जिस चूर्ण के बारे में हम बताने वाले हैं वह चूर्ण बहुत ही महत्वपूर्ण है और उसका उपयोग बहुत महत्वपूर्ण है। हमारे स्वास्थ्य के लिए यह चूर्ण बहुत ही फायदेमंद है। तो मित्रों, आइए वीडियो चालू करते हैं और ये जानते हैं कि यह कौन सा चूर्ण है और उसका और कौन से फायदे हैं। तो मित्रों, वीडियो चालू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है या एक अनुरोध है कि आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाले तमाम स्वास्थ्य से संबंधित ज्ञानवर्धक वीडियो आपके हैंडसेट पर स्वतः ही पहुंच जाया करे, जिससे आपको ढूंढना न पड़े। और मित्रों, वीडियो को लाइक भी करना मत भूलिएगा और अपने प्रियजनों में, अपने मित्रों में इसको शेयर करना भी मत भूलिएगा, क्योंकि इससे उनको भी लाभ मिले। तो आइए मित्रों, जानते हैं कि यह कौन सा चूर्ण है और इसके और भी कौन से फायदे हैं और इसको लेने की मात्रा क्या है, इसको किस तरह से ले सकते हैं, किस चीज़ से ले सकते हैं। तो ठीक है मित्रों, इस चूर्ण का नाम लवंगादि चूर्ण है। मित्रों, लवंगादि चूर्ण जुखाम के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। अगर जुखाम में लवंगादि चूर्ण का प्रयोग किया जाए तो जुखाम बहुत आसानी से सही हो जाता है। मित्रों, यह खांसी में भी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह खांसी बहुत ही तेज़ी से सही करता है। काली खांसी में बहुत ही प्रभावकारी है। काली खांसी को बहुत ही आसानी से सही कर देता है। अगर किसी को हिचकी बहुत ज़्यादा आती हो या हिचकी की समस्या अक्सर बनी रहती हो, तो वह लवंगादि चूर्ण का प्रयोग करके अपनी हिचकी या बार बार आने वाली हिचकी को दूर कर सकता है। और मित्रों, खाने पीने में अरुचि या अनिच्छा की स्थिति को भी वह दूर कर सकता है। लवंगादि चूर्ण व्यक्ति के अरुचि को दूर करता है, उसकी अनिच्छा को दूर करता है। जो भोजन के लिए अरुचि जिनके अंदर रहती है, जो अनिच्छा रहती है कि अब मुझे मन नहीं कर रहा है, मैं नहीं खाऊंगा या मेरी इच्छा नहीं है, ऐसी स्थितियों को वो बहुत ही आसानी से बदलाव लाता है उसमें और उसको इच्छा में बदलता है और उनके अंदर अरुचि के भाव को खत्म करता है। मित्रों, लवंगादि चूर्ण बार बार आने वाले दस्तों में भी बहुत फायदेमंद होता है। यह बार बार आने वाले दस्त को रोकता है और पेट को कस करके, पेट में कसाव पैदा करके, आमाशय की का जो ढीलापन है, जो अनेक कारणों से कमजोरी आमाशय के अंदर आ जाती है, तो उसको मजबूती प्रदान करके यह बार बार आने वाले दस्त को भी रोकता है। मित्रों, यह मूत्र संबंधी रोगों में भी बहुत लाभकारी है। इससे मूत्र संबंधी रोगों में बहुत फायदा मिलता है और पेट की गैस को यह बहुत अच्छे से दूर करता है और बार बार बढ़ने वाले पेट के गैस को यह सही करता है और शरीर के दर्दों में भी बहुत ज़्यादा उपयोगी है। ये मित्रों, शरीर के विभिन्न प्रकार के दर्द, जैसे कि जॉइंट पेन या मसल्स पेन या मांसपेशियों का दर्द या जोड़ों का दर्द, इस तरह का जो भी तमाम दर्द शरीर में कभी कभी होते हैं, उन सब में भी ये बहुत ही फायदा पहुंचाता है। बहुत महत्वपूर्ण इसकी भूमिका है। तो मित्रों, इसको लेने की जो मात्रा है वह 1 से 4 ग्राम की मात्रा में दिन भर में 2 से 3 बार इसको लिया जा सकता है और
इतने प्रकार के फायदों को उठाया जा सकता है। तो मित्रों, ये था लवंग आदि चूर्ण, जिसके इतने महत्वपूर्ण फायदे थे और इतने महत्वपूर्ण फायदे इससे आपको मिलेंगे इसका प्रयोग करने से। और लेकिन मित्रों, इसको अपने चिकित्सक के देख रेख में अगर आप लेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। इसको चिकित्सक के देख रेख में ही लेना चाहिए, क्योंकि ये चूर्ण या जितने भी चूर्ण हैं ये सब तो बने हैं हम सभी मनुष्यों के लिए ही, लेकिन सभी का स्वभाव नेचर, सभी के शरीर का जो नेचर है, जो स्वभाव है, वो अलग अलग होता है। किसी को यही चूर्ण कम मात्रा में ही फायदा दे सकता है, किसी व्यक्ति को यही चूर्ण थोड़ा ज़्यादा मात्रा लेनी पड़ सकती है, और किसी को यह चूर्ण सूट भी नहीं कर सकता है, ऐसा भी होता है। ये अपना स्वभाव है, अपने अपने शरीर का स्वभाव है। तो इसलिए इसकी कितनी आवश्यकता है, आपको कितना लेना है, ये आपके चिकित्सक ही तय कर सकते हैं। तो मित्रों, ये अपने चिकित्सक के देख रेख में ही आपको लेना चाहिए। तो ठीक है मित्रों, लवंगादि चूर्ण का यह विवरण कैसा था, यह कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। और फिर मिलते हैं अगले किसी विशेष स्वास्थ्य से संबंधित जानकारी के साथ। तब तक आप सभी मित्रों को नमस्ते।